This is R.S. Agarwal from Rankers Classes. Our today's topic is divided into three parts. First part is 13 strong reasons you should have commerce as your optional. Not just one reason, 13 reasons. We did study, we did analysis, and we found that for commerce background candidates, commerce is the best optional. That would be the main focus area. Second point of focus would be three core essentials to get good rank in civil services. That is very important. Everyone is aware about how to prepare, but sometimes that gets missed. So I will be helping you to regain the knowledge about those essentials. And thereafter, we will focus on time management. Time management, right? Before I proceed ahead, I would like to ask your query, if you are having any specific query, so that I can respond that in my discussion. You can put your queries in advance. I will be taking that in my discussion. So let us see first point of focus, that is 13 strong reasons. If we see past year UPSC result on commerce and accountancy, the success rate of commerce has been around 13%, that is 12.9%. But candidates get lured to optionals like sociology, public administration, and political science. Why? Because they see so much advertisements. So really, advertisement forces you to go toward those optionals. Otherwise, if you see success rate in those optionals, it is less than 10%. Simran Ari, good morning. Less than 10%. So success rate of background, whether it is economics or management or agriculture or geology, success rate of background is high. There are reasons behind it. The reason is you are having good depth of the subject and that background page, because competition has become so tough that you cannot afford taking new optional and putting so much time in new optional. Aapko aisi cheez chahiye jo already jisme aapki depth ho. This is one reason. Another reason, if you see past result with commerce and accountancy in top 30, during past 20 years, there has been more than 24 ranks. Kafi to mujhe yaad hai, rank number 2, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 13, 3 times, 15, 18, 20, 21, 22, 3 times, 24, 25, 2, 2 times, 26, 27, and 30. I have not come across any candidate who appeared with non-commerce background, non-commerce optional like sociology or pol science or public administration, having commerce background and got rank in top 10. With the commerce, we got 6 ranks in top 10, rank 2, 5, 6, 8, 9, 10. But a commerce candidate taking non-commerce optional and getting rank in top 10, aaj tak maine nahi suna hai, maine aaj tak conscious effort kiya hai. आज तक मेरी नजर में नहीं आया है. यस, राइट. सो इससे पता चलता है कि आपका जो बैकग्राउंड है, दैट इज हैविंग स्ट्रेंथ. अदरवाइज तो नन ऑप्शनल के साथ भी आना चाहिए कॉमर्स बैकग्राउंड कैंडिडेट. सो कॉमर्स कैंडिडेट्स आर डूइंग एक्सीलेंट इन देयर कॉमर्स ऑप्शनल. और भी रीजंस हैं अगर आप देखें. सो सिमरन रानी, यू कैन write a mail or WhatsApp about topper scoping. Other reasons are also there.
at Rankers classes, every year around 20-25% of the students that join, they have already tested either sociology or public administration or political science. And they tell their experience. Sir, I started on the words of my friend and after few days, I lost interest in the subject. So it is very easy to see interest, but it is very difficult to maintain interest. स्टार्टिंग में तो लगता है कि यहाँ सोशोलॉजी ले लेता हूँ, अच्छा होगा, ये होगा, जीएस में ये फायदा होगा, लेकिन जब आप उसका वन चैप्टर पढ़ोगे तब उसकी रियलिटी पता चलती है. सो मेरा सीरियस रिकमेंडेशन है, नया ऑप्शन लेने से पहले एनसीईआरटी देखिए. एनसीईआरटी के किसी भी उस ऑप्शनल के ऊपर, एनसीईआरटी के किसी भी फर्स्ट चैप्टर की रीडिंग कीजिए. अगर आपको मेमोरी स्टेब्लिश हो रही है, आपको अंडरस्टैंडिंग आ रही है एंड इंटरेस्ट, तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं कोई भी ऑप्शनल सेलेक्ट करने के लिए. इंटरेस्ट होना बहुत जरूरी है क्योंकि आपको तैयारी करनी है अच्छे वाले. यस इट इज सेम्स, नो देर वुड बी सेपरेट सेशन द्रुपल, देर वुड बी सेपरेट सेशन एट 5 to 6 PM विद रैंकर स्टूडेंट्स एंड दिस इज ओपन सेशन एट यूट्यूब. Both are different. For Rankr students, 5 to 6 would be the session on how to write answers. Right? So you can log in if you have come here for knowing how to write answer. That session would be conducted separately. Right? So, main cheez ye hai ki naye optional ke andar interest plus understanding plus memory, teenon cheeze bahut zaruri hain. All the three things are very important, right? और भी चीजें हैं. यूपीएससी में कंपटीशन इतना ज्यादा बढ़ गया है कि देखिए अराउंड 10 लाख से, अब तो 10 लाख से ज्यादा 13 लाख कैंडिडेट्स फॉर्म भर रहे हैं. अराउंड 5 लाख कैंडिडेट्स सीरियसली अपियर कर रहे हैं एंड 20,000 कैंडिडेट्स फाइनली मेंस लिख रहे हैं. उन 20,000 कैंडिडेट्स में से कम 200 से 300 कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुके हैं. दो बार तीन बार ऐसे भी कैंडिडेट हैं और चार चार पांच पांच अटेम्प्ट वाले भी कैंडिडेट हैं. तो फ्रेशर्स का तो मौका ही बहुत दूर की चीज है. सो मेरा सजेशन ये है कि नया ऑप्शनल लेकर पंगे में नहीं पड़े, क्योंकि अगर आपकी डेप्थ ऑलरेडी नहीं है नए ऑप्शनल में, तो डेप्थ लाने में 2 साल लग जाएंगे. डेप्थ नहीं आ पाएगी. जो आपने ग्रेजुएशन लेवल से अभी तक 5-6 ईयर्स में पढ़ा है वो नए ऑप्शनल में नहीं आ सकता. यूपीएससी के एंगल से आप कुछ भी ले लीजिए, यूपीएससी सभी को बराबर मानती है, ठीक है. तो जिसके अंदर आपको ऑलरेडी इंटेलेक्चुअल डेप्थ है वही ऑप्शनल लेना चाहिए, नया ऑप्शनल नहीं लेना चाहिए. मैं कॉमर्स का फेवर नहीं कर रहा. अगर आपकी बैकग्राउंड इकोनॉमिक्स है तो इकोनॉमिक्स लीजिए, जियोलॉजी है तो जियोलॉजी लीजिए, मैनेजमेंट है तो मान लीजिए एमबीए है और मैनेजमेंट अच्छी तरह से पढ़ा तो मैनेजमेंट लीजिए. लेकिन बैकग्राउंड को नहीं छोड़िए, बैकग्राउंड को छोड़ेंगे तो काफी प्रॉब्लम होगी, राइट. एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं, गवर्नमेंट को चाहिए आज इकोनॉमिक्स के पर्सन भी चाहिए, कॉमर्स के भी चाहिए, हिस्ट्री के भी चाहिए, ज्योग्राफी के भी चाहिए, एग्रीकल्चर के भी चाहिए. लेकिन गवर्नमेंट ऐसे लोगों को प्रेफर करेगी जिन्होंने ग्रेजुएशन में उस सब्जेक्ट को अच्छी तरह से पढ़ाओ. मान लीजिए आपने बीकॉम किया या एमकॉम किया, उसके बाद आपने ऑप्शनल ले लिया है मान लीजिए सोशियोलॉजी, तो इंटरव्यू में आप कैसे जस्टिफाई करेंगे कि आपका कॉमर्स में इंटरेस्ट है. वहां पर तो आपने सीधा सीधा मैसेज दे दिया कि मैं कॉमर्स बैकग्राउंड का कैंडिडेट हूं लेकिन मैं कॉमर्स नहीं ले रहा हूं क्योंकि मेरा उसमें सब्जेक्ट में इंटरेस्ट नहीं है. मतलब जो चीज आपने 5 ईयर 6 ईयर या 7 ईयर्स पढ़ी उसमें आपने इंटरेस्ट नहीं है, और फिर सर्विस में जाकर आप उसके बेस पे गवर्नमेंट की सर्विस करेंगे, ये तो पॉसिबल नहीं है. अगर आप अपने बैकग्राउंड का ऑप्शनल लिया है तो इंटरव्यू के अंदर आपको नया ऑप्शनल जस्टिफाई नहीं करना पड़ेगा. यूपीएससी क्वेश्चन ही नहीं पूछेगा कि डिस्पाइट हैविंग बीकॉम, डिस्पाइट हैविंग सीए, व्हाई यू हैव टेकन सोशियोलॉजी और पॉलिटिकल साइंस, ठीक है. तो जस्टिफाई करना मुश्किल होगा. एक बहुत बड़ा रीजन और है इमोशनल कनेक्शन. आपको मैं एक एक्सपेरिमेंट बताता हूं. आप पूरे दिन जीएस पढ़िए, जीएस पढ़ने के बाद इवनिंग में नया ऑप्शनल पढ़िए. नया ऑप्शनल आपको स्ट्रेस देगा. आप इवनिंग में कॉमर्स पढ़िए 2 आवर्स 3 आवर्स, आपको लगेगा नहीं कि आपने कुछ स्ट्रेसफुल वर्क किया है. तो इस तरह से मेरे पास
13 स्ट्रॉन्ग रीजंस हैं, वो ये सजेस्ट करते हैं कि आपको अपनी बैकग्राउंड का ऑप्शन लेना चाहिए, उससे आपको सक्सेस जल्दी मिलेगी और अच्छी रैंक मिलेगी। सो इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप पूछें। राइट, सो मिस्टर यूपीएससी, गुड आफ्टरनून सिमरन, दैट इज गुड आफ्टरनून द्रुपल सिंह, सो यू कैन कम एट 5 PM ऑन अनदर सेशन। राइट, एंड सिमरन रानी, आई थिंक यू आर स्टूडेंट ऑफ रैंकर्स क्लासेस। कोमल, हेलो सर, आई एम गोइंग टू अपियर इन 25 सीएससी, माई ऑप्शनल कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी, वेन शुड आई स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर दिस? आई वुड लाइक टू गेट रैंकर स्टडी मटेरियल ओनली। आप स्टडी मटेरियल जो ना 15 मई के बाद आप अप्लाई कर दीजिए, 15 मई को हमारा मटेरियल अपडेट हो जाएगा, सो दैट वुड बी द बेस्ट टाइम। वॉन्ट बी एबल टू टेक लाइव क्लासेज ड्यू टू ऑफिस आवर्स। आप रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं अगर आप चाहें तो, ठीक है, रिकॉर्डेड भी अवेलेबल होंगे। और हमारे दो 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 कोर्सेज हैं, एक फाउंडेशन कोर्स है 11 to 1:30, दूसरा है एडवांस्ड कोर्स 2 PM to 2:30 to 5, या फिर रिकॉर्डेड भी दे सकते हैं। सिमरन का, सर हाउ मेनी मार्क्स ए कैंडिडेट कैन गेट व्हेन न्यूमेरिकल इज करेक्ट? डेफिनेटली 90% तो मिल सकते हैं न्यूमेरिकल में। राइट, सो फर्स्ट हमारा जो पॉइंट ऑफ डिस्कशन था वो था कि 13 रीजन्स ड्यू टू विच यू शुड टेक कॉमर्स, यू शुड नॉट गो फॉर एनी न्यू ऑप्शनल, दैट वुड बी ए ब्लंडर। राइट, नेक्स्ट जो सेशन का सब्जेक्ट मैटर है वो है थ्री असेंशियल्स। जीएस रिकॉर्डेड बहुत सारे हो जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। आपका कॉमर्स बैकग्राउंड है, आप सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं, आप टेस्ट सीरीज कीजिए, स्टडी मेटल कीजिए, दैट वुड बी सफिशियंट। नेक्स्ट है थ्री कोर असेंशियल फॉर गेटिंग टॉप रैंक। सबसे पहला असेंशियल मैं बताऊंगा कि वो है मेंटेन हेल्थ कंसिस्टेंटली। क्या होता है, जब आप तैयारी करने लगते हैं तो उसमें सबसे पहले आप हेल्थ से कंप्रोमाइज करते हैं, जो कि सबसे बड़ी मिस्टेक है। दिन रात पढ़ना, प्रॉपर नींद नहीं लेना, प्रॉपर खाना नहीं खाना, प्रॉपर एक्सरसाइज नहीं करना, तीन चीजों के साथ कंप्रोमाइज हो जाता है। तो जिस दिन से आपने तैयारी शुरू की है या आज से ही आप हेल्थ के ऊपर टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पे फोकस रखिए। फर्स्ट आपकी नींद पूरी होनी बहुत जरूरी है, उसके साथ कंप्रोमाइज नहीं करना। 6 आवर्स का स्लीप आपको अपने आप को देना है। दूसरा, अपने फूड का केयर करेंगे। मैं न्यूट्रिशनिस्ट तो नहीं हूं, लेकिन मैं यही बताऊंगा कि जो है फास्ट फूड नहीं लेना है आपको, प्रॉपर वेजिटेबल्स, प्रॉपर फ्रूट्स, प्रॉपर मिक्स होना चाहिए। और तीसरा, एक्सरसाइज करें, मॉर्निंग इवनिंग दोनों टाइम करें तो बहुत अच्छी बात है। तो इन तीन चीजों को पूरा ध्यान देंगे तभी आपकी हेल्थ कंसिस्टेंटली आपका साथ देगी। ज्यादातर कैंडिडेट क्या करते हैं, उनका 20 से 30% टाइम हेल्थ इश्यूज पे जाता है। भैया 20 से 30% टाइम हेल्थ इश्यूज पे थोड़ा बहुत कम नहीं होता, मतलब 30 दिन में अगर आपके 4 या 5 या 6 दिन हेल्थ पे जाते हैं, 1 वीक हेल्थ पे चला जाता है, तो ये बहुत ज्यादा हार्मफुल है, आपकी कॉम्पिटिटिवनेस को कम करता है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है पहली चीज। दूसरा है, आपकी स्टडी फोकस्ड होनी चाहिए। हालांकि ये वर्ड तो आप बार बार सुनते हैं, फोकस्ड का मतलब क्या है, तो फोकस्ड का सिंपल मतलब मैं बता देता हूं कि आप जितना हो सके अन इंपॉर्टेंट चीजों को आइडेंटिफाई करने पर जरूर ध्यान दीजिए, उनको छोड़ दीजिए, क्योंकि आपको पढ़ने के लिए तो काफी कुछ है, इसलिए आपको न पढ़ना क्या चीज है उस पर ध्यान देना बहुत जरूरी है, उसको जरूर छोड़ दीजिए। मान लीजिए ऑप्शनल आप पढ़ रहे हैं, तो ऑप्शनल में अगर कोई कंसेप्ट पढ़ रहे हैं तो ये जरूर देखिए कि क्या इस कंसेप्ट के ऊपर क्वेश्चन बन सकता है, क्या ये कंसेप्ट आज के दिन रेलिवेंट है। तो रेलिवेंसी और इरेलिवेंसी में फर्क करोगे तो आपकी स्टडी अपने आप फोकस्ड हो जाएगी। मैं मेडिटेशन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि जीएस में भी छोड़ने वाली चीजों पे जरूर टिक मार्क करें, उनको नहीं करना, क्योंकि वहां पर बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट होता है। मोस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स वेस्ट लॉट ऑफ टाइम इन रीडिंग अननेसेसरी थिंग्स। क्या नहीं पढ़ना आपके टीचर बताएंगे या PYQ देखकर आप खुद तय करेंगे, वो बहुत जरूरी है। और तीसरा है आंसर राइटिंग प्रैक्टिस। देखिए 2025 मार्क्स में से रिटन पार्ट कितना है आप बताएंगे, कोमल आप बताएंगे रिटन पार्ट कितना है, टोटल मेंस कितने मार्क्स का है? प्लीज टेल एवरीवन, प्लीज टेल टोटल मेंस। सिमरन आप हमारे ऑफिस में बात कर लेंगे कोर्स के बारे में जानने के लिए, ठीक है।
राधिका बंसल 1750 मार्क्स का है, 1715 आपकी राइटिंग के बेस पे मिलेगा आपको मार्क्स 1750, इवन स्पोकन भी अलाउड नहीं है वहां पे 1750। सो 1750 जब आपका राइटिंग पार्ट है और सिर्फ 275 आपका स्पोकन पार्ट है, तो 1750 बहुत अच्छा हो जाना चाहिए। पहले दिन से आपको 1750 के लिए लिखना जरूरी है, मतलब डेली आप अगर 10 घंटे पढ़ रहे हैं तो 1 घंटा जरूर लिखिए, मतलब 10% ऑफ द टोटल स्टडी टाइम आप लिखने में लगाएंगे डेली। अगर आपने ये कर लिया तो आपको जो है अच्छे मार्क से कोई नहीं रोक सकता। ज्यादातर कैंडिडेट क्या एरर करते हैं कि वो सोचते हैं कि जब मेरा हिस्ट्री पूरा हो जाएगा तब मैं लिखने की प्रैक्टिस शुरू करूंगी या करूंगा, दैट इज ब्लंडर। और पता चला उनको सिर्फ एग्जाम डेज में 2 महीने लिखने को मिले, जबकि उस समय तो उनको रिवाइज करना था। डे वन से जैसे हम खाना खाते हैं उसका डाइजेस्ट होना जरूरी है, इसी तरह से जो आप स्टडी करते हैं उसकी राइटिंग प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। डेली 20-25 मिनट से शुरू करके मैक्सिमम 1 आवर तक डेली प्रैक्टिस कीजिए। हाँ, अगर आप रेगुलरली टेस्ट लिख रहे हैं तो फिर आपको घर पे सेपरेट प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है। जैसे हम रैंकर्स में स्टूडेंट के लाइव कंसेप्ट टेस्ट कंडक्ट कराते हैं तो स्टूडेंट की डेली 15-20 मिनट की प्रैक्टिस हो ही जाती है। वीकली फिर हम चैप्टर टेस्ट कंडक्ट कराते हैं तो वीकली जो है 30-60 मिनट्स की टोटल प्रैक्टिस हो जाती है। अगर आप किसी टेस्ट सीरीज का पार्ट नहीं है या किसी ऐसे कोर्स का पार्ट नहीं है तो आप घर पे अपना रफ पेपर रखिए, उस पे 20 मिनट से लेकर 50 मिनट तक ऐसा कोई भी टॉपिक जो आपने पढ़ा है उसके ऊपर कुछ भी आप लिखिए या उससे रिलेटेड PYQ देखिए और लिखिए। राइटिंग प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। 3 चीजें मैंने बताई हैं, ध्यान रखना है, अपनी हेल्थ का केयर करना है जो सबसे बड़ी एसेट है, हालांकि जनरल सी बात है लेकिन ज्यादातर कैंडिडेट 20-30% टाइम हेल्थ के ऊपर वेस्ट करते हैं, मतलब हेल्थ साथ नहीं देती है तो 30 दिन में से सिर्फ वो 20 दिन पढ़ पाते हैं, तो 1/3 का आपका वेस्टेज हो गया। 1/3 का वेस्टेज तो आपको बहुत पीछे ले जाएगा। दूसरा, आपको रेलिवेंट पढ़ना है, इरेलीवेंट नहीं पढ़ना। तो आपको इरेलीवेंट को आइडेंटिफाई जरूर करना है कि मुझे क्या नहीं पढ़ना, ये जरूर, बाकी तो पढ़ना ही आपको, उससे आपका फोकस बढ़ेगा। कहने का मतलब यह है कि फोकस स्टडी और हेल्थ का केयर टाइम को बचाने के लिए जरूरी हैं ताकि आप कंपटीशन में लगा सकें। और तीसरा, जो भी पढ़ें डेली उसका 10% टाइम लिखने में जरूर लगाएं। ये 3 एसेंशियल्स हैं, जरूर करें, डेली करें, डेली हेल्थ को डेली केयर करना पड़ेगा। हेल्थ को एक दिन सोचकर नहीं होगा, आज की हेल्थ के गोल आज ही पूरे करने होंगे, कल की हेल्थ के गोल कल ही पूरे करने होंगे। आज आप क्या एक्स्ट्रा नहीं पढ़ रहे हैं आज ही तय करना पड़ेगा, और क्या स्टडी कर रहे हैं वो आज ही आपको तय करना पड़ेगा, और तीसरा, आज का राइटिंग आज ही करना पड़ेगा। सस्टेन्ड जो प्रिपरेशन होती है वो डेली होती है, वीकली नहीं होती, मंथली नहीं होती। वीक इज मेड ऑफ डेज, 7 डेज, ठीक है। ये मेरा दूसरा पार्ट था। और तीसरा जो पार्ट है डिस्कशन का है, उससे पहले मैं क्योरी ले लेता हूं आप लोगों की। फर्स्ट क्योरी अबाउट ऑप्शनल, जो 13 मैंने पॉइंट बताया उससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं। सेकंड पॉइंट, 3 कोर एसेंशियल, उससे रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं, आई विल आंसर। यस कोमल, हेल्थ, रेलिवेंट स्टडी एंड राइटिंग। राइटिंग से आपको मार्क्स मिलने हैं, रेलिवेंट स्टडी से आपका फोकस बढ़ेगा, और हेल्थ तो देखो जरूरी है, उसके बगैर न मेमोरी रहेगी, न रिवाइज कर पाएंगे, न पढ़ने के लिए बैठ पाएंगे। और किसी ने कहा हेल्थ इज वेल्थ, IAS बनने के लिए तो हेल्थ मस्ट। काफी लोगों को देखा है नींद में बैठे रहते हैं, ये लगता है कि उनको एक सेंस ऑफ सेटिस्फेक्शन मिलता है कि चलो मैंने नींद को कंप्रोमाइज कर लिया तो मैंने स्टडी कर ली। अरे ये कोई सर्टिफिकेट नहीं है नींद के साथ कंप्रोमाइज करना स्टडी का, नो, बल्कि वो तो फॉल्स सेल्फ एश्योरेंस है जो आपको और फेलियर की तरफ ले जाएगा, राइट। चलिए कम टू द थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट है हाउ टू मैनेज योर टाइम। तो हाउ टू मैनेज योर टाइम में कई बार आप मंथली गोल लगाते, सर एनी एडवाइस टू वर्किंग प्रोफेशनल, वर्किंग प्रोफेशनल के लिए एडवाइस है कि अपना टारगेट थोड़ा सा लंबा रखिए,
जैसे कोमल, अगर आप वर्किंग हैं, देखिए नौकरी छोड़ना मैं तो सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि उससे मन में इनसिक्योरिटी पैदा होगी. सो वर्किंग प्रोफेशनल्स आर सजेस्टेड टू कीप ए लॉन्ग टारगेट, फॉर एग्जाम्पल टारगेट ऑफ 25, नॉट 24. एंड क्योंकि वर्किंग प्रोफेशनल को इकट्ठा टाइम नहीं मिलेगा, तो आपको डेली पढ़ना है और डेली मॉर्निंग में पढ़िए. मॉर्निंग 4 बजे से लेकर 9 बजे तक का टाइम पढ़ाई में लगाइए, ताकि बैलेंसिंग फिगर, जैसे हम अकाउंट में करते हैं ना बैलेंसिंग फिगर, वो ऑफिस को मिले. मेन जो क्रीम टाइम है वो है मॉर्निंग का, 4 AM to 9 AM, वो लगा दीजिए स्टडी में. और लंबा टारगेट रखिए, ठीक है, ज़्यादा जल्दी नहीं होनी चाहिए. देखिए आप वर्किंग हैं तो आप वैसे ही सिक्योर हैं, प्लान बी पे आप सिक्योर हैं, तो प्लान ए पे काम करना है तो उसको स्ट्रांगली वर्क कीजिए. 25 नहीं तो 26 का टारगेट रखिए. छोटा टारगेट रखेंगे तो आपको सक्सेस नहीं मिलेगी. 24 किया वो नहीं हो पाया, फिर 25 किया वो नहीं हो पाया, इस तरह से एक एक करके टाइम वेस्ट हो जाएगा. सोच के यूं आँख खरी होगा सितम, इस तरह हम हर सितम को सह गए. 24 नहीं हुआ, फिर 25 नहीं हुआ, फिर 26 नहीं हुआ, ऐसे होगा. और ये तो हर कैंडिडेट के लिए है कि टारगेट छोटा नहीं होना चाहिए, प्रॉपर होना चाहिए. टाइम नहीं है तो आप, ज़्यादातर कैंडिडेट क्या करते हैं, फैमिली को कमिटमेंट कर देते हैं, रिलेटिव को कमिटमेंट कर देते हैं कि अगली बार तो मैं बस रेड लाइट की गाड़ी के साथ ही आऊंगा. ऐसा मत करो. आप टारगेट 6 महीने एक्स्ट्रा का रखो ताकि प्रॉपर तैयारी हो जाए. बहुत तगड़ा कंपटीशन है इस समय, तो कंपटीशन बहुत टफ हो गया. हमारे टाइम पर तो कंपटीशन कम था. तो आप टारगेट थोड़ा सा लंबा रखो, 25 सही है कोमल खिरिया, 25 सही है. और आपको, जिनके पास टाइम की कमी, वैसे तो सभी के पास टाइम की कमी है, तो हेल्थ का फोकस आपको करना है, प्लस फोकस तैयारी करनी है आपको, रेलिवेंट और इरेलिवेंट में अंतर समझना है. और तीसरा, राइटिंग प्रैक्टिस रेगुलरली करनी है आपको, राइट. चलिए थर्ड पॉइंट पे आते हैं, थर्ड पॉइंट पे आते हैं. थर्ड पॉइंट है टाइम मैनेजमेंट. देखिए टाइम मैनेजमेंट में सबसे पहले आता है डेली के टारगेट. तो आपको डेली का टाइम मैनेजमेंट करना है, वीकली, मंथली, एक मोटा मोटी आइडिया होना चाहिए. बट यू हैव टू फोकस मोर ऑन डेली टाइम मैनेजमेंट. अपने डेली के टाइम को 3 पार्ट्स में डिवाइड करें, 3 पार्ट्स में. पूरे दिन आप अपने आप को स्टडी रूपी जो जेल है उसका अपने आप को प्रिजनर न बनाएं. आई रिपीट, फॉर टाइम मैनेजमेंट है, टाइम शुड बी योर सर्वेंट, यू शुड नॉट बिकम सर्वेंट ऑफ द टाइम. वो कैसे करेंगे आप? डिवाइड योर टाइम, मैं टाइप कर लूं साथ साथ. सो फॉर दैट पर्पज डिवाइड योर टाइम इन 3 ब्रॉड पार्ट्स, 3 ब्रॉड पार्ट्स. एक मॉर्निंग का, मॉर्निंग का फॉर एग्जाम्पल अगर आप मॉर्निंग में पढ़ते हैं तो आप मान लीजिए आपने 4 to 8 का स्लॉट बना लिया, 4 to 8. तो इस 4 to 8 के स्लॉट में आप अच्छी स्टडी कीजिए. दूसरा, फिर आप आफ्टरनून का बनाइए. जैसे आपने बनाया 10 बजे से लेकर 4 to 8 का बनाया, उसके बाद आप आफ्टरनून का बनाइए. आफ्टरनून का बनाया आपने 12 to 4, और उसके बाद एक इवनिंग का बनाइए 6 to 10. आपने 3 टाइम स्लॉट बनाए हैं. इन 3 टाइम स्लॉट्स के अंदर कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए. जनरली कैंडिडेट क्या करते हैं, सुबह से लेकर शाम तक पूरा अपने आप को कैदी बना लेते हैं. ऐसा मत करो. आपने 4 to 8 का टाइम स्लॉट बनाया है तो 8 से लेकर 12 के बीच में आपको क्या करना है, आपको जो एक्स्ट्रा रेस्ट करना वो कीजिए, आपको जिम करना है, एक्सरसाइज करनी है, वो करके आना है, वो कीजिए. 4 to 8 नहीं तो आप 6 to 10 बना लीजिए, लेकिन 2 घंटे का अच्छा सा आपको रेस्ट चाहिए, 2 आवर्स का रेस्ट चाहिए. कभी भी 10-15 मिनट के रेस्ट से काम नहीं चलता. हाँ, 4 आवर्स में भी आपको छोटे छोटे रेस्ट चाहिएंगे, लेकिन 4 आवर्स के 3 स्लॉट बनाइए, प्रोडक्टिविटी आपकी 3 आवर की आएगी. 3 आवर मॉर्निंग, 3 आवर आफ्टरनून एंड 3 आवर इवनिंग. तो इस तरह से प्रोडक्टिविटी 9 आवर्स की आएगी. 9 आवर्स कम नहीं होते हैं. आप लोग सभी जानते हैं कि 9 आवर्स प्रोडक्टिवली पढ़ना डिफिकल्ट है. 24 घंटे भगवान ने बहुत ज्यादा दे रखे हैं हमें. सुबह 8 से 9, 9 से 10, 10 से 11, 11 से 12, 12 से 1, 1 से 2, 2 से 4, 2 से 3, 3 से 4, 4 से 5, ऐसे नहीं बनाना. इस तरह से
आपकी जो स्टडी लाइफ है वो नीरस हो जाएगी, ऐसा नहीं करना। स्टडी के अंदर इंटरेस्ट भी बना रहे, ब्रेन को प्रॉपर रेस्ट मिले। तीन टाइम स्लॉट बना लो, चार भी नहीं बनाना, तीन बनाने, चार भी मोनोटोनस कर देंगे स्टडी। और ये टाइम स्लॉट थोड़े से फ्लेक्सिबल होंगे, किसी दिन आप 4 से 8 पढ़ रहे हैं तो दूसरे दिन आप 6 से 10 पढ़ लीजिए, लेकिन जरूर मॉर्निंग का 4 आवर का टाइम स्लॉट में स्टडी करना है आपको। दूसरे दिन आप आफ्टरनून में 12 से 4 बजे की बजाय 2 से 6 पढ़ लीजिए, और तीसरे दिन आप 6 से 10 की बजाय आप 5 से 9 भी पढ़ सकते हैं, 7 से 11 भी पढ़ सकते हैं, लेकिन होना चाहिए आपका टाइम स्लॉट जो थोड़ा सा फ्लेक्सिबल हो। वी आर ह्यूमन बींग्स, वी आर नॉट मशीन्स। अगर आप अपने को ह्यूमन बींग करके पढ़ेंगे तो आपकी पढ़ाई अच्छी होगी। तो पहला आपका डेली टाइम स्लॉट होना चाहिए, और डेली टाइम स्लॉट के अंदर आपको हमेशा इस बात को ध्यान में रखना है कि प्रायोरिटी क्या है। प्रायोरिटी मस्ट। अगर आप किसी सब्जेक्ट की कोचिंग ले रहे हैं, मान लीजिए कॉमर्स की कोचिंग ले रहे हैं या जीएस की कोचिंग ले रहे हैं, तो वो कोचिंग जो नहीं स्लॉट में आ जाएगी। मान लीजिए कोचिंग ले रहे हैं तो एक कोचिंग आपके एक टाइम स्लॉट का पार्ट बन जाएगी। मान लीजिए आप सुबह 8 बजे से लेकर 11 बजे तक कोचिंग ले रहे हैं तो आपका मॉर्निंग स्लॉट पूरा हो गया। फिर आफ्टरनून स्लॉट में उसका रिवीजन कीजिए या इवनिंग स्लॉट में उसका रिवीजन कीजिए। हाँ, प्रायोरिटी बहुत जरूरी है। प्रायोरिटी किस बारे में? प्रायोरिटी दो चीजों के बारे में, रीडिंग की, रिवीजन एंड राइटिंग, टेस्ट राइटिंग। मान लीजिए आपने कोचिंग ज्वाइन कर रखी है तो रीडिंग की प्रायोरिटी आपके हाथों में नहीं है, वो तो कोचिंग के हिसाब से करना पड़ेगा। आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो रीडिंग की प्रायोरिटी रखिए। रीडिंग की प्रायोरिटी के अंदर, सब्जेक्ट के अंदर आपको मार्किंग होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, कॉमर्स में रीडिंग प्रायोरिटी में सबसे ऊपर आना चाहिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट, देर आफ्टर ऑडिट। सिमिलरली इन जनरल स्टडीज यू सेट रीडिंग प्रायोरिटी, या तो आपका कोचिंग सेट कर रहा है आपका रीडिंग प्रायोरिटी, अदरवाइज रीडिंग प्रायोरिटी सब्जेक्ट की आपको तय करनी पड़ेगी। उसमें बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। आपने तय कर लिया कि ओटी ओबी मुझे करना है रीडिंग प्रायोरिटी में, तो उस पे जरूर वर्क करें, उसको साइडलाइन ना करें। कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, साइडलाइन कर लेते हैं अपने प्रायोरिटी को। साइडलाइन करने के बाद फिर आपका ब्रेन आपको हेल्प नहीं करेगा, कॉन्फिडेंस डाउन होगा। रीडिंग के बाद रिवीजन की प्रायोरिटी, अगर आपकी जीएस की कोचिंग है या कॉमर्स की कोचिंग है या आपको कोई टेस्ट लिख रहे हैं तो उसको प्रायोरिटी बेसिस पे रिवाइज जरूर कीजिए। और टेस्ट राइटिंग मैंने बताया था उसकी प्रायोरिटी होनी चाहिए। जो 3 टाइम स्लॉट हैं इसके अंदर इनको प्रायोरिटी पे रखकर ही तैयारी कीजिए। जो सबसे ज्यादा प्रायोरिटी की चीज है उसको मॉर्निंग स्लॉट में कीजिए। मॉर्निंग स्लॉट फॉर टॉप प्रायोरिटी सब्जेक्ट और टेस्ट और रिवीजन एंड टेस्ट। तो टेस्ट भी मॉर्निंग में लिखना, टेस्ट नाइट में नहीं लिखना, मॉर्निंग में लिखना है। आप मॉर्निंग में टेस्ट लिखेंगे पूरे दिन एनर्जी बनी रहेगी, क्योंकि टेस्ट लिखने से जो भी आप प्रैक्टिकल वर्क करते हैं वो आपको एनर्जेटिक बनाता है। ठीक है, सो फिर कम प्रायोरिटी की चीज आफ्टरनून में लीजिए और लेस प्रायोरिटी की चीजें जो है नाइट इवनिंग में लीजिए। क्योंकि जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे एनर्जी का लेवल थोड़ा कम होगा, वैसे वैसे डिस्टर्बेंस बढ़ेंगी। तो प्रायोरिटी सेट करने से आपका कॉन्फिडेंस लेवल इंप्रूव होगा कि हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें मैं कर चुका हूं, अगर बाकी टाइम मुझे नहीं मिला तो कोई बात नहीं है। यह है आपका डेली शेड्यूल। उसके बाद आपका वीकली शेड्यूल। वीकली शेड्यूल में कभी भी आप 6 डेज से ज्यादा का पढ़ाई नहीं करेंगे, 6 डेज ओनली। अगर कोई 7 डेज पढ़ाई करने की कोशिश करेगा तो आपकी बॉडी अपने आप जवाब देना शुरू कर देगी, बर्न आउट हो जाएगा। कंसेप्ट ऑफ बर्न आउट, मैंने सारी चीजें देख ली, मेरी एज 50 है, 50 में मैं स्टूडेंट के तौर पे मैंने जितने एक्सपेरिमेंट किए हैं वो मैंने किए हैं। मैं आईएएस क्यों नहीं बना? क्योंकि मैंने एक्सपेरिमेंट बहुत किए। आप लोगों को एक्सपेरिमेंट नहीं करना, ठीक है? हाँ, मेरे सामने जो स्टूडेंट्स हैं क्वालिफाई किए हैं तो मैंने देखा है उन्होंने क्या क्या अप्रोच फॉलो किए हैं। अच्छे अच्छे कॉलेजेस से पढ़े हुए हैं, अच्छे स्कूल से पढ़े हुए हैं, अच्छे एकेडमिक बैकग्राउंड है। जिनकी कमजोर बैकग्राउंड थी उनको फिर मैंने शेड्यूल दिया, उनको टाइम दिया, उनको प्रायोरिटी सारी चीजें बताई हैं। बर्नआउट नहीं होना चाहिए। तो आप 7 डेज में से 6 डेज पढ़ेंगे,
लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि 6 डेज के बाद पूरे दिन का रेस्ट लें, पूरे दिन का रेस्ट मतलब आप 3 डेज स्टडी करो, 3 डेज स्टडी, 3 डेज स्टडी। जैसे आपने पूरे दिन मंडे पढ़िए, फिर ट्यूसडे पढ़िए और वेंसडे पढ़िए, वेंसडे, उसके बाद थर्सडे को हाफ डे ऑफ रखिए, थर्सडे हाफ ऑफ, मतलब थर्सडे को मान ले नाइट में आप सोए हैं तो उस दिन दोपहर 12 बजे तक भी सोइए, आप रेस्ट कीजिए, या कोई हॉबी है वो कीजिए, या मूवी देखनी है वो कीजिए, या एक्स्ट्रा कहीं पर आपको ट्रैकिंग करनी है वो कीजिए, पढ़ना नहीं, न्यूज़पेपर भी नहीं पढ़ना उस टाइम में। और उसके बाद थर्सडे हाफ से लेकर संडे आफ्टरनून तक आपके पास 3 दिन है, खूब दबके पढ़िए 3 दिन, थर्सडे हाफ, मंडे ट्यूजडे फ्राइडे फुल, सैटरडे फुल एंड संडे हाफ। संडे 2 बजे तक पढ़िए, 2 बजे से लेकर शाम को नेक्स्ट डे मॉर्निंग 4 बजे तक फिर स्टडी नहीं करना, रेस्ट करना है, ट्रैकिंग करना है, घूमना है, मूवी देखना है, हिंडना है, जहां जो करें, जितना फालतू काम कर सकें वो कीजिए, लेकिन पढ़ाई नहीं करना उस टाइम में। 1 सप्ताह में हाफ हाफ 2 रेस्ट आपको लेने हैं, हाँ, लेकिन प्लान जरूर कीजिए, प्लान कीजिए अपनी सोशल, कि सोशल में कोई ऐसा तत्व तो आपकी जिंदगी में आने वाला नहीं है जो आपको रेस्ट कराएगा, तो फिर अपने रेस्ट को पोस्टपोन कर दीजिए। बुआ फूफा मम्मी मम्मी पापा कोई भी आने वाला है, मिलने वाला है, तो मान लीजिए वो आने वाले हैं फ्राइडे को, तो आप थर्सडे को रेस्ट नहीं लेंगे, थर्सडे को पूरी स्टडी करेंगे, फ्राइडे को पूरा उनके साथ टाइम लगाना है, बिल्कुल लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप वो आपके शेड्यूल के अकॉर्डिंगली कर सकते हैं, वेल एंड गुड, उनसे कहिए कि थर्सडे मेरा हाफ होता है, तो प्लीज थर्सडे को मॉर्निंग में आ जाइए और थर्सडे को 2 बजे तक रफू चक्कर हो जाइए। किसी फ्रेंड का सेलिब्रेशन भी है, मतलब किसी फ्रेंड का बर्थडे है, फ्राइडे को बर्थडे है, तो थर्सडे को रेस्ट नहीं करना, फ्राइडे को इवनिंग में आपका रेस्ट हो जाएगा, 12 घंटे से ज्यादा का रेस्ट नहीं करना। ये हो गया आपका वीकली शेड्यूल। इसमें फ्लेक्सिबिलिटी रखना बहुत जरूरी है, फ्लेक्सिबिलिटी रखोगे तो ये फुलफिल हो पाएगा, रिजिडिटी रखोगे फुलफिल नहीं हो पाएगा। वीकली शेड्यूल से ज्यादा फिर हो गया आपका मंथली शेड्यूल। मंथली मंथली टाइम का शेड्यूल नहीं बताऊंगा, मंथली आपका टारगेट्स होंगे, मंथली शेड्यूल नहीं होगा टारगेट होंगे, क्योंकि टाइम के टारगेट तो हमने कर लिया कि डेली आपको 4-4 घंटे के 3 स्लॉट बनाने हैं, वीक में आपको 6 दिन पढ़ना है, तो ये तो पूरे राउंड द ईयर चलेगा, ठीक है। अब आपको मंथली टारगेट, वो है मंथली टारगेट आपके स्टडी के होंगे, वो होगा सब्जेक्ट टारगेट, सब्जेक्ट टारगेट। फॉर एग्जाम्पल आपको इंडियन इकोनॉमी पढ़ना है, तो आप इंडियन इकोनॉमी के लिए 20 दिन का टारगेट रखिए, 20 डेज और 30 डेज। टारगेट इस तरह से लिखिए कि आने वाले प्रीलिम्स से पहले और बिफोर मेंस आपके सारे सब्जेक्ट्स, ऑल सब्जेक्ट्स उस शेड्यूल में आ जाएं। और आपके पास 15-20% एक्स्ट्रा टाइम हो, बिकॉज योर प्लान कैन नेवर बी परफेक्ट। फॉर एग्जाम्पल यू प्लान्ड फॉर इंडियन इकोनॉमी फॉर 20 डेज, बट एक्चुअली इट टुक 25 डेज। यू प्लान्ड फॉर सोशियोलॉजी, दैट इज हिस्ट्री और ज्योग्राफी फॉर 10 डेज एंड इट टुक 13 डेज। सो 20-30% एक्स्ट्रा टाइम रखिए, राइट। और ये प्लान आपको बनाना पड़ेगा मेंस के हिसाब से और प्रीलिम्स के हिसाब से। इसमें आपको एक्सक्लूड करना है प्रीलिम्स के लिए 2 मंथ्स फॉर रिवीजन, मतलब प्रीलिम्स आपका होता है मई एंड में, तो आपका मार्च एंड तक सिलेबस कवर हो जाना चाहिए विद 1 रिवीजन। यस कोमल, यू कैन कोमल यू कैन अटेंड लेटर, नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम, वेलकम, राइट। सो प्रीलिम्स में 2 मंथ पहले तक की प्लान होनी चाहिए, मतलब 2 मंथ लास्ट के जो रिवीजन के हैं वो एक्स्ट्रा बचने चाहिए, एंड इन मेंस 1 मंथ, मेंस में 1 मंथ।
आपके रिविजन के लिए 1 month सेव करके रखना चाहिए. सो आई हैव टोल्ड 3 things. वन इज 13 points, सेकेंड इज 3 core essentials फॉर सक्सेस, एंड थर्ड इज टाइम मैनेजमेंट, डेली टाइम मैनेजमेंट. बेटर इफ यू मेक 3 time ब्रॉड टाइम स्लॉट्स. 3 broad time slots में भी एक एक घंटे स्टडी, फिर 5 मिनट का रेस्ट, फिर 1 घंटा स्टडी, फिर 5 मिनट का रेस्ट. ये होगा इस तरह से प्रोडक्टिवली 3 hours+ एक स्लॉट में आना चाहिए. उसके बाद वीकली शेड्यूल होगा आपका, 3 days study, हाफ डे रेस्ट, देन 3 days study, हाफ डे रेस्ट. और रेस्ट का आपका जो है, रेस्ट के अंदर आपका एंटरटेनमेंट फुल होना चाहिए, आपको जो है फुल रेस्ट मिलना चाहिए, एक्स्ट्रा आपको कैलरीज मिलनी चाहिए, सो दैट फॉर द नेक्स्ट डे यू आर रेडी फॉर प्रिपरेशन अगेन. एंड फॉर मंथली बेसिस और फॉर अप टू 2 months बिफोर द प्रीलिम्स एग्जाम, 1 month बिफोर द मेन्स एग्जामिनेशन, मेक द टाइम शेड्यूल इन सच ए मैनर दैट यू आर हैविंग 15 to 20% सरप्लस टाइम, एंड यू विल गो इन रिवाइजिंग दिस शेड्यूल एज पर योर एक्सपीरियंस, बिकॉज नो शेड्यूल कैन बी परफेक्ट. एंड शेड्यूल बनाने में आप अपने किसी मेंटर की हेल्प जरूर लें. ही कैन बी योर फ्रेंड, ही कैन बी योर पेरेंट्स, ही कैन बी राइट योर टीचर और एनीवन. आदित्य का क्वेरी है, सर योर टेस्ट सीरीज इनफ? टेस्ट सीरीज अपने आप में इनफ है, डेफिनेटली. टेस्ट सीरीज कई तरह की है, आप इंटेंसिव टेस्ट सीरीज कीजिए, उसमें अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी. देखिए, देर इज नो सब्स्टिट्यूट ऑफ सेल्फ स्टडी. अगर आप सेल्फ स्टडी करने में आपको, जैसे मैं हूं, मुझे तो सेल्फ स्टडी अच्छी लगती है. मैं हालांकि पढ़ा रहा हूं, ये तो मेरा प्रोफेशन हो गया, लेकिन सेल्फ स्टडी मुझे अच्छी लगती है. उस उतने टाइम में मैं ज्यादा कवर कर लेता हूँ, तो फिर टेस्ट सीरीज कीजिए. हाँ, अगर स्टार्टिंग से आदत है कोचिंग की, या अगर आपको लगता है कि आपके पास टाइम शॉर्टेज है या फोकस मिसिंग है, तो फिर कोचिंग का फायदा है. ठीक है, टाइम सफिशियंट है, सेल्फ स्टडी कीजिए, राइटिंग प्रैक्टिस जरूर कीजिए, टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कीजिए. और टेस्ट सीरीज ऐसी ज्वाइन करो जो आपकी स्टडी शेड्यूल से मैच करे. ऐसा नहीं होना चाहिए टेस्ट सीरीज कि आपको फोर्सफुली अननेसेसरली जो शेड्यूल के अकॉर्डिंगली अपने आप को मोल्ड करना पड़े. मतलब टेस्ट सीरीज की शेड्यूल जितनी लंबी होगी उतना ज्यादा बेनिफिशियल होगा, छोटी शेड्यूल होगी फॉलो नहीं कर पाते. हमारे यहाँ पर टेस्ट सीरीज में ज्यादातर स्टूडेंट जो ज्वाइन करते हैं, आई हैव डन ऑल प्रिपरेशन विदाउट कोचिंग, विल डू टेस्ट सीरीज. ये डेफिनेटली डेफिनेटली हमारे यहाँ पर जो स्टूडेंट टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करते हैं, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही आती है कि वो अपने टाइम प्रॉपर प्लान नहीं करते और फिर टेस्ट टाइम पे नहीं लिख पाते. तो आपके टाइम में शेड्यूल को जो ना सेट होना बहुत जरूरी है. वी ट्राई टू सेट द शेड्यूल एज पर स्टूडेंट्स टाइम. ठीक है, ज्यादातर कैंडिडेट क्या करते हैं, वो जीएस की टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर लेते हैं, कॉमर्स की भी ज्वाइन कर लेते हैं, और वो दोनों को अच्छी तरह नहीं लिख पाते. तो ऐसा न करें. हाँ, एग्जाम डेज आ गए हैं, फॉर एग्जाम्पल मेंस, तो करना जरूरी है. हाँ, प्रीलिम्स के आप अब टेस्ट लिखना शुरू कर दीजिए. अच्छा, प्रीलिम्स के टेस्ट रिलेटेड मैं 2 बातें कहना चाह रहा हूँ. टेस्ट 2 तरह के होंगे प्रीलिम्स में, एक होगा प्रिपरेटरी टेस्ट और दूसरा होगा टेस्टिंग टेस्ट. प्रिपरेटरी क्या होता है कि कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जिनको सीधे पढ़ने में मन नहीं करता. फॉर एग्जाम्पल एंशंट इंडिया, मुझे कभी भी सीधे सीधे पढ़ने में मन अच्छा नहीं लगता था, तो मैं एंशंट इंडिया के टेस्ट अटेम्प्ट करता था. तो उससे उनके जो डाटा है वो याद हो जाते थे. रॉन्ग मार्क किया, बाद में राइट देखा, तो ब्रेन को जो ना अपनी गलती से ज्यादा सीखता है ब्रेन. तो ऐसा सब्जेक्ट जिसमें इंटरेस्ट नहीं आता पढ़ने में, उसके आप टेस्ट अटेम्प्ट करो. प्रीलिम्स की बात कर रहा हूँ. मान लीजिए ज्योग्राफी में आपको पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं आता, तो उसकी टेस्ट सीरीज ले लीजिए. मार्केट में अवेलेबल होती है टेस्ट सीरीज किताबों की दुकानों पर, तो उसके टेस्ट अटेम्प्ट करो. मान और डेली जो है दो दो तीन तीन टेस्ट अटेम्प्ट करो. 3 टेस्ट अटेम्प्ट किए, 300 क्वेश्चन, तो 300 से आपको कम से कम 500 600 कंसेप्ट कवर हो जाएंगे. ये हो गया आपका प्रिपरेटरी टेस्ट, जिसमें आपको अपने आप को चेक करना पर्पज नहीं है. और दूसरा हो गया स्ट्रक्चर्ड टेस्ट, मींस यू वांट टू चेक वेर यू स्टैंड. उसके लिए आप कहीं टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें, ऐसी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करें जो आपकी प्रिपरेशन शेड्यूल से मैच करे, या मैच नहीं करे तो कम से कम आपने 40-50% प्रिपरेशन एडवांस में कर रखी है और प्रॉपर टाइम आपको मिले या फ्लेक्सिबिलिटी मिले. हाँ, वहां पर देखिए आप दूसरे कैंडिडेट्स के कंपेरिजन में कहाँ खड़े हैं. अगर आप सही जगह खड़े हैं तो आप अपनी दूसरी चीजों को पढ़िए. इफ यू आर नॉट एबल टू गेट गुड स्कोर, तो फिर आप अपना एफर्ट बढ़ा दीजिए. डिस्करेज होने का तो कोई पॉइंट ही नहीं है. डिस्करेज होने का आपके पास टाइम ही नहीं है, एफर्ट बढ़ाने का टाइम है सिर्फ. राइट,
So now you people can ask your queries. I will be answering that, and thereafter we will conclude this session. और जो रैंकर्स के ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 5 टू 6 पीएम एक सेशन है, हाउ टू राइट आंसर्स, वो होगा उस पर गूगल मीट पे होगा, दैट वुड बी इंटरैक्टिव. सो शुड आई अज्यूम देयर इज नो क्वेरी, शुड वी कंक्लूड दिस सेशन? And we are having a Telegram channel. So on that Telegram channel, you can see commerce related information. I can share the link of our Telegram channel. If anyone is commerce candidate, so I will sincerely suggest to stay connected with us on our Telegram channel. You'll find a lot of content there. मैं time to time अपने video भी डालता रहता हूँ, guidance video डालता रहता हूँ, mentorship video, model answers, current affairs, right? And detail about information about our products also. So you can stay connected with us on this Telegram channel, right? t.me/rankerscommerce. So bye everyone, and thanks for the participation. Right, I would like to get your review about today's discussion. Please rate me out of 10. How much score you will give? I'm a human being. I would be inspired by your feedback. Out of 10, how much you will give? A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. More the score, better the rating. Out of 10, please give your rating. Rating about today's discussion. Thanks, Radhika.